हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एसी टेक्नो। आज इस एलजी के एसी को हम लोग देखेंगे। इसमें कंप्रेसर स्टार्ट नहीं हो रहा है, जैसे ही स्टार्ट होता है फौरन वाइब्रेशन करता है। तो इसको हम लोग खोलेंगे और चेक करेंगे प्रॉब्लम क्या आ रही है। खोलो। जैसे कि हम लोगों ने इसको खोलना स्टार्ट कर दिया है, तो अभी ओपन करेंगे और देखेंगे प्रॉब्लम क्या आ रहा है। तो दोस्तों, जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स कीजिए। इसका कवर बहुत टाइट है, बैक साइड पे स्क्रू लगा हुआ है। जैसा कि इसमें ये कैपेसिटर लगा हुआ है, जैसा कि कैपेसिटर इसमें लगा हुआ है, तो सबसे पहले हम लोग इसको चेक करेंगे कि ये प्रॉब्लम वाकई में इसी के वजह से आ रही है या किसी वजह से और आ रही है। क्योंकि कंप्रेसर जैसे ही स्टार्ट होता है वैसे ही हाई एम्पेयर लेता है और वाइब्रेशन करता है। तो प्रॉब्लमें तो बहुत सी होती हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले हम लोग कैपेसिटर ही चेक करेंगे, उसके बाद वायरिंग चेक करेंगे, एससीआर चेक करेंगे। तो वायरिंग भी यहाँ पे सही दिखाई पड़ रही है, कहीं कुछ जला हुआ नहीं है। सबसे आखिरी में कंप्रेसर के ऊपर जाते हैं कि कंप्रेसर में प्रॉब्लम है। सबसे पहले कैपेसिटर चेक किया जाता है, इसके हम लोग कनेक्शन अलग कर लेंगे। जैसे कि ये इनबिल्ड कैपेसिटर है, आप लोग देख रहे होंगे, ये इनबिल्ड कैपेसिटर है। और ये हम लोगों ने फैन की वायरिंग हटाई है, फैन का रनिंग और स्टार्टिंग हटाया है। उसी तरीके से हम लोग कंप्रेसर का भी रनिंग और स्टार्टिंग सब हटा देंगे। क्योंकि कॉमन जो होता है वो डायरेक्ट दिया होता है। ये ब्लैक कलर का जो वायर है कॉमन, इसको कॉमन बोलते हैं। ये डायरेक्ट दिया हुआ है। अब हम लोग इसको चेक करेंगे, कैपेसिटर को इलेक्ट्रिसिटी में लगा के, पैरेलल में लगा के चेक करेंगे। पहले ये देखेंगे कि ये सही है कि नहीं है। तो चलिए इसको चेक करते हैं। तो इसकी टेस्टिंग फ्रेंड्स हम लोग इस तरीके से टेस्ट करेंगे इसको। ये दो वायर की मदद से, एक वायर हम लोग इस जगह पे लगाएंगे और दूसरा वायर इस जगह पे लगाएंगे। जैसे कि एक वायर हमने यहाँ पे लगाया और दूसरा वायर दूसरे साइड पे लगाएंगे और इसको पैरेलल में चेक करेंगे। पैरेलल में मतलब डायरेक्ट सप्लाई में चेक करेंगे इसको यहाँ पे। और अगर ये आपस में शॉर्ट करता है, स्पार्क करता है, तो इसका मतलब ये सही है और आगे कुछ प्रॉब्लम है। तो हम लोग चलिए चेक करते हैं इसको। जैसे कि ये कैपेसिटर हमारा बिल्कुल ठीक है। बस बस, अब ये कैपेसिटर हमारा ठीक है। इसकी वैल्यू भी आप लोगों को दिखाते हैं। इसकी वैल्यू है, ये वैल्यू दिखाई पड़ रही है 50+6 का है। ये 50 कंप्रेसर का और 6 फैन मोटर का। अब जैसे कि हम लोग इसका ये कवर खोलेंगे, क्योंकि कवर जब तक नहीं खुलेगा पता नहीं लगेगा कि एससीआर जले हैं। एससीआर का मतलब रनिंग स्टार्टिंग कॉमन। अगर रनिंग स्टार्टिंग कॉमन जला होगा तभी कंप्रेसर स्टार्ट नहीं होगा और हाई एम्पेयर बताएगा। और अगर तार आपस में चिपक जाएंगे एससीआर के तो एमसीबी गिर जाएगी बार बार, तब एम्पेयर भी नहीं बताएगा, तब एमसीबी ही गिर जाएगी फौरन। तो इसको हम लोग खोल रहे हैं, पहले ओपन करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे कि कंप्रेसर में फॉल्ट है या कंप्रेसर की वायरिंग में, मतलब एससीआर में है। जैसे कि हम लोग इसको खोल रहे हैं दोस्तों, हम लोग वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं बनाएंगे और यहीं पे इसको ओपन करके देखेंगे कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। जैसे कि इसको खोलने के लिए हम लोग यहाँ से कनेक्शन भी हटा रहे हैं इसके, यहाँ से कनेक्शन भी हटा रहे हैं। अब ये एक स्क्रू यहाँ पे लगा रहता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉडल होते हैं ये, जैसे कि एलजी का एसी है, इसी तरीके सैमसंग वोल्टास, हायर, लॉयड, सब में अलग अलग टाइप से होता है। लेकिन अब नीचे जैसे स्क्रीन यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे ये कंप्रेसर है और यहाँ पे एक सेफ्टी कवर लगा हुआ है। ये एक सेफ्टी कवर है, इसको प्लास की मदद से हम लोग खोलेंगे। खोलिए। इसको खोलेंगे तो पता लगेगा कि अंदर एससीआर जले हैं कि नहीं जले हैं या क्या प्रॉब्लम है। तो कस्टमर के यहाँ जाने पे डायरेक्ट हम लोग ये नहीं बता देते हैं कि कंप्रेसर में ही खराबी है। सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप चेक करना चाहिए
उसके बाद बताना चाहिए, डिसीजन निकालना चाहिए कि कंप्रेसर में ही प्रॉब्लम है। ठीक है, जैसे कि हम लोगों ने एससीआर कवर भी इसका खोल लिया है, लेकिन यहाँ पे भी हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई पड़ी है। ठीक है, यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई पड़ी है। इसका कैपेसिटर भी बिल्कुल ठीक है और वायरिंग भी बिल्कुल ठीक है। आप लोग देख रहे हैं वायरिंग भी कहीं से कहीं तक जली नहीं है दोस्तों, ये वायरिंग है। और ये इसका एससीआर है, एससीआर भी आप लोग देख रहे हैं कहीं से कहीं तक जला नहीं है। ठीक, इसका रनिंग स्टार्टिंग कॉमन भी पूरा सेफ है। अब हम लोग मीटर से भी एक बार चेक करेंगे। अब हम लोग इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे। उसके लिए हम लोगों को तीनों टर्मिनल, तीनों थिम्बल निकालना है। थिम्बल निकाल के ही चेक होगा। ये हम लोगों ने डिस्कनेक्ट कर दिया है और कंप्रेसर के टर्मिनल अलग हो गए हैं, ये आप देख सकते हैं। हम लोग मीटर की मदद से चेक करेंगे, मीटर की मदद से चेक करेंगे। जैसे कि ये कंटिन्यूटी बता रहा है, ये भी कंटिन्यूटी बता रहा है, ये भी कंटिन्यूटी बता रहा है। अब हम लोग अर्थिंग भी चेक कर लेंगे एक बार। हम्म, दूसरे पे स्टेप बाय स्टेप तीनों पे चेक करना है। ये अर्थिंग मैं चेक कराए ले रहा हूँ। अगर अर्थिंग हो जाता है ये कंप्रेसर तो एमसीबी ही गिराता। ये खाली सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए है कि इस तरीके से अर्थिंग चेक की जाती है। तो कंप्रेसर की कंटिन्यूटी तो फुल बता रहा है। ये कंप्रेसर एक्चुअली जाम हो चुका है अंदर से, ठीक है, इसलिए ये हाई एम्पियर हो गया है जी। तो यहाँ पे कंप्रेसर खराब निकला है हमारा, ये कंप्रेसर खराब हो गया है, ठीक है, जो कि हाई एम्पियर दे रहा है। हम्म, अभी मैं दोबारा इसमें कैपेसिटर लगा के वायरिंग करके आपको एक बार इसका एम्पियर भी दिखाऊंगा कि कंप्रेसर खराब हुआ है तो कितना एम्पियर दे रहा है। तो दोस्तों इसकी वायरिंग हम लोगों ने कर ली है, कैपेसिटर भी लगा दिया है और एससीआर की भी वायरिंग कर ली है और मीटर लगा दिया है इसके कॉमन पे। अभी हम लोगों को देखना है कि कितना एम्पियर लेता है। ठीक है, कैपेसिटर भी इसका टेस्ट हो गया है और कंप्रेसर भी टेस्ट हो गया है। ठीक है कंप्रेसर में प्रॉब्लम, लेकिन ये सिर्फ टेस्टिंग के तौर पे आप लोगों को दिखा रहा हूँ। जैसे कि एसी हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं, इसकी एमसीबी गिरी हुई थी तो अभी एम्पियर, हाँ बंद कर दो। आप लोगों ने देखा है 75 तक पहुंच गया था इसका एम्पियर। ये कंप्रेसर खराब हो गया, बहुत ज्यादा वाइब्रेशन कर रहा है। तो फ्रेंड्स जिन लोगों ने मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अच्छे अच्छे अपने कमेंट्स कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा प्लीज। ओके, थैंक यू।